in deze samsara, in deze materiële wereld, ervaren we dat. In verschillende manieren, met verschillende personen. De eerste liefde die wij ervaren, is naar onze ouders. Met name mijn moeder. Als we baby zijn, dan ga je zien dat er ook de affectie naar de moeder zeer belangrijk is. Vervolgens gaan we over naar een vaderlijke liefde. Vervolgens gaan we over naar zuster, broederlijke liefde. En zo bouwen we onze relatie uit tot een echte relatie. Naar een kind toe, naar een opa toe, naar een oma toe. Zo zitten we continu reciprocation, uitwisseling te doen. En door deze uitwisseling, als deze uitwisseling op niveau is, voelen we al enigszins gelukkig. Maar de vraag die gesteld kan worden, is waar komt deze liefde vandaan? Wat is dat? Om daar een antwoord te geven, is vandaag een meest uitstekende dag. Want Rishabhanandani, Srimati Radharani, staat voor liefde, staat voor bhakti. Vandaag zullen we daar enigszins, dat uurtje die we hebben, proberen aan jullie toe te lichten waarom Radharani zo'n belangrijke, prominente persoonlijkheid is. Waar heel veel mensen geen weet hebben. We hebben 2 weken terug, hebben wij Krishna Janmashtami in een grote zaal hiernaast gevierd. Heel veel mensen waren gekomen. Maar Radhasthana is iets wat minder bekend is. Maar als we de diepe tattva, de waarheid achter Radharani gaan begrijpen, dan zal je zien hoe vreeswaardig Radharani is. Bhagavan Sri Krishna is degene die de hele wereld, zijn naam zegt het al, Krishna aantrekt. Krishna, hij trekt iedereen aan. Door wat? Door zijn ashwarya, door zijn opulence, zijn welvaart. Hij is de asset owner van alles, van deze materiële wereld, van ons, van dit lichaam en alles wat we rondheen zien, is van hem. Door zijn Shriya, zijn buitengewone schoonheid, zo aantrekkelijk is hij. Door zijn Virasya, zijn kracht, zijn Gyana en ook zijn onthechting. Al deze elementen is waar eigenlijk iedereen ook op bezoek naar is. Welvaart. En hij is degene die het meest welvarende persoon is in heel veel aspecten. Daarom wordt er gezegd, Jagat Mohan Krishna. Jagat Mohan Krishna. Betekent dat Sri Krishna de hele wereld tot zich aantrekt. Maar dat wordt aangegeven, Tanhara Mohini. Tanhara Mohini. Ondanks dat hij iedereen aantrekt, wordt hij aangetrokken tot degene die hem helemaal laat bewilderen. Govinda Sarvasya Sarvakanta Siromani, wordt er gezegd. Er wordt aangegeven dat degene die iedereen aantrekt, waar wordt hij persoonlijk aangetrokken? Door Srimati Radharani. Dat is wat wij moeten begrijpen. Govinda Nandani Radha Govinda Mohini Govinda Sarvasya, wordt er gezegd. Hij is alles van Krishna Sarvasya. Daarom is Radharani Radha Tattva een hele gambhir, een hele diepzinnig, een heel diep tattva. Wat we eigenlijk vanuit onze materiële optiek niet kunnen begrijpen. Heel veel mensen zien Radha en Krishna en denken ze, oh, ze houden van elkaar. Liefde, wat wij ook in deze materiële wereld hebben, een man en een vrouw die van elkaar houden. Dat is Radha en Krishna. Maar liefde is een wetenschap. De sentiment en de bhavana die met liefde gepaard gaat, is zeer, zeer diep. Wat wij hier in deze materiële wereld ervaren, is eigenlijk voornamelijk voorwaardelijke liefde. Er is altijd een voorwaarde. Als jij binnen mijn kaders handelt, hou ik van je.
Als je er buiten elkaar is handelt, dan weet ik niet meer of ik hier nog ben voor. Toch? Maakt niet uit hoe extreem en iemand van elkaar, van iemand houdt, maar als dat niet meer binnen de kader past, dan nemen we afscheid. Met andere woorden, we hebben een voorwaarde. Maar de liefde die in het spirituele atmosfeer zich bevindt, met name in Golok Vrindavan, is onvoorwaardelijk. Onvoorwaardelijk. Er is totaal geen voorwaarde. Het is alleen maar zuiver Krishna prema, wordt er gezegd. Daarom wordt er gezegd, Radhika prema, Guruami Sishanat. Dat de guru van Krishna Radharani is. Krishna is Jagat Guru, maar wie is de guru van Krishna? Radharani. Waarom? Omdat er wordt in de Bijbel gezegd, God is liefde, maar liefde is ook God. Het is een hele zuivere statement. Dat liefde ook aanbidwaardig is. Bhagwan bidt liefde, bhakti aan. Hij is degene die bhakti tot zich neemt van zijn bhaktas. En de grootste bhakt is Srimati Radharani. Maar wie is Radharani exact? In deze materiële wereld weet men veel meer over Durga Devi. Durga Puja wordt gedaan. Men is heel erg aangetrokken tot Durga Devi. Waarom? Omdat zij eigenlijk heel dicht bij ons staat. Zij is de heerser van deze materiële universum waar we leven. Zij is de mata daarvan. Maar als je de geschriften gaat bestuderen, als je werkelijk de diepe tattwas gaat bestuderen, zou je zien dat deze Durga Devi een expansie is van wie? Van Parvati. Parvati, Lakshmi. En van Lakshmi naar Radharani. Radharani is de bron. Wat is er gebeurd eigenlijk? Hoe dan? Er wordt aangegeven dat er Krishna zijn expansie had, twee expansies. Eentje van zijn rechterkant, dat was zijn broer Balarama. Maar van zijn hartkant, van zijn linkerkant, kwam Radharani. En Radharani is evenveel Bhagwan als Krishna, alleen in een vrouwelijke vorm. Wij denken dat Bhagwan alleen mannelijk is, maar nee, Radharani is de volledige expansie van Krishna. Alleen, zij is Iladini Shakti, waar liefde vandaan komt. Alle liefde relaties die wij in deze materiële wereld voor elkaar voelen, heeft een bron. Heeft een bron. En een bron is bij het hart vandaan. Omdat zij gemanifesteerd is, kunnen wij deze sentiment, deze bhavana, gevoel hier ook ervaren. Als zij er niet was, waren we als stenen. Heel hard, hard. Maar haar shakti zit in ieder jivatma. Ieder ziel zit haar shakti. Waardoor we liefde kunnen hebben. En wij zijn degene die, ik was net met mijn speech begonnen. Liefde is wat ons drijft. Liefde is wat de essentie is. Maar de essentie van die liefde, waar liefde vandaan komt, is de lotusvoeten van Srimati Radhika. Daarom, op zo'n mooie dag, wanneer Radharani verschijnt op een hele mooie manier, waar Vrishabhavan degene is die Radharani op een lotusvoet tot zich neemt, lotusbloem tot zich neemt. Ja. Het is een hele mooie verhaal hoe Radharani hier op aarde verschenen is. Wellicht dat bij Guru Maharaj vandaag, wat hij dan de Stila Maharaj wat meer zal uitleggen over de verschijningdag van. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen, wat ik eigenlijk wil concluderen met mijn speech, is dat wij Radharani, ja, vanuit onze filosofie, ook vanuit Gaudiya, we zijn van Gaudiya Nederland, staat Radharani is onze Ishtadeva. Heel veel mensen denken dat wij Krishna Bhakt zijn. Maar als we werken de gemoed van Gaudiya Vaishnava filosofie begrijpen, dan zal je zien dat de Ishtadeva niet Krishna is, maar Radharani. Want, wat is de reden hiervan?
Warum sagt er? Unsere Dienststelle ist nicht um Krishna zu werden. Klingt rar. Es ist nicht um Krishna zu werden. Warum nicht? Duryodhan wilde auch Krishna. Kamsa wilde auch Krishna. Op welke manier? Om met hen te vechten. Krishna, om Krishna te krijgen is niet ons doel. Krishna prenen te krijgen. Liefde voor hem. Dat is ons doel. Het is een hele nuance, het is een hele verschil. Krishna en Krishna prenen. Liefde voor Krishna. Zo is het. Dat als wij deze Krishna Prem, deze liefde willen krijgen, dan moeten we de genade van Radha Rani krijgen. Zonder haar genade, zonder haar ashirbaad, hebben we geen toegang tot Krishna. Never. Krishna is iemand, zegt Krishna, is als Radha Rani tevreden is over de liefde en de overgave. En daarom naar haar, naar Krishna dan pas, naar haar genade krijgen we ook wat. Daarom. Krishna Bhakti is ons doel, liefde te krijgen voor het Allerhoogste, Heer. Allerhoogste, waar liefde vandaan komt, en wanneer die liefde aanwezig is in ons hart, gemanifesteerd is in ons hart, dan zullen we Sarva Ananda ervaren, complete gelukzaligheid. Zonder enige teleurstelling, volledige aandacht. Want dat is waar we geluk we streven, we zijn gelukzoekers. Maar die geluk gaat gepaard wanneer wij in connectie zijn met Sri Radha Krishna. Dan pas zullen we werkelijk geluk hebben. Alle andere geluk is tijdelijk. Is letterlijk tijdelijk. Wanneer wij ons leven in zodanig manier manifesteren waar wij Bhagwan altijd in ons hart dragen, dan zal je zien hoe gelukkig je en shanti je. Wanneer we hem vergeten, dat betekent dat we ook ashanti. Heel veel ellende op ons afvoeren. Dat is het voor mij. Krishna legt dat ook daarom in de Bhagavad Gita keer op keer uit. Denk onafgebroken aan. Probeer me bhakta te zijn. Probeer me aan te bidden. Probeer een eerbetuiging te doen. Op die manier zul je zeker tot bekomen zijn. Daarom, door de genade van de genade, Krishna, dat is wat ik nog even wil aangeven, eigenlijk geeft Krishna geen genade. Hij geeft geen genade. Hij legt uit hoe je genade kan krijgen. En hoe legt hij dat uit? Genade komt vanuit zijn toegewijde, vanuit zijn bhaktas. Daar zit genade in. En wanneer die genade tot ons komt via zijn toegewijde, en zijn grootste toegewijde is Radha Rani. Dan kunnen we eigenlijk. De meeste mensen denken, oh, ik ga de Bhagavanse Krishna aanbidden om genade te krijgen. Maar eigenlijk zijn ze bij het verkeerde adres aan het kloppen. We moeten bij Radha Rani zijn. We moeten Radha Rani's, al zijn dienaren, dienaressen, bij diegene moeten zijn. Deze Guru Parampara, Brahma Madhu Gaudiya Sampradaya, is gekoppeld aan Radha Rani's hart. En vanuit zijn haar hart komen heel veel grote zielen op aarde om ons wakker te maken wat ons werkelijke doel van het leven is en hoe we aan Bhagwan ons hart moeten offeren. Dat is ons doel. Dat is waar we voor staan. Er is geen andere agenda dan om elkaar te stimuleren dat een dag mag komen dat ik mij volledig kan overgeven aan de challenge van Radha Krishna. Maar hoe? Op welke manier? Pas als we over deze wonderbaarlijke koppel Radha Krishna horen, zoveel mogelijk horen, gaan wij impressies krijgen in ons hart, waardoor we de verlangen gaan krijgen een keer serieuzer te worden, meer dedicated te worden, meer toegewijd te worden en een keer ook bhakti yoga te praktiseren. Dat is een exacte wetenschap. Daarom, eind van de maand, begin oktober geven wij vanuit Gaudiya Nederland 5-daagse Bhagavad Gita seminars. Er zijn heel veel mensen die hier nu aanwezig zijn, die het seminar al gevolgd hebben.
Maar er zijn ook heel veel nieuwe mensen die het wellicht nooit zijn er gevonden. Als je enigszins wil weten wat Sri Krishna toelicht in de Bhagavad Gita en hoe toegankelijk dat is en hoe helverhelderend dat is, ja, kom dan een keer naar het center, een vijfdaagse center. Ik zeg altijd, het zijn 5 dagen, maar dit keer zullen 5 zaterdagen zijn. In deze 5 dagen, 5 zaterdagen, wanneer u aanwezig zal zijn, zal u zien dat u totaal uw visie zo vergroot wordt dat jullie veel meer gericht in het leven kunnen manipuleren en hoogste doel kunnen bereiken. Gun het jezelf door daar aanwezig te zijn. Maar laten we terugkomen op de dag van vandaag, Radha Asmi, waar ik mijn Guru Maharaj wil vragen om ons verder toe te lichten waarom wij hier vandaag bij elkaar zijn gekomen, waarom we dit organiseren en wat het bal, wat het vrucht is wat hier gegeven kan worden als wij serieus vandaag ons tijd benutten om over Radha Rani's glorie te worden. En dank jullie nogmaals zeer dat jullie hier aanwezig zijn, een avond vrij hebben gemaakt om vandaag hier in een prachtige locatie aanwezig te zijn. Waar heel veel misschien hier gefeest wordt en op een hele andere manier met een andere gemoed hier verschillende events georganiseerd worden. Maar wij zijn nu hier met Radha Krishna, met de Sadhu, om deze locatie pavitram te maken, zuiver te maken, door een Bhagwan hier over te zetten. Dit is Bhagwan's huis. Deze bakstenen, deze marmer, komt van Dharti Mata. Wij betalen wat met geld, met papier en we eigenen toe van het is mijn zaal. Maar het komt van Dharti Mata. Met andere woorden, alles wat we hier zien is Bhagwan's zijn creatie. Met andere woorden, als we dat gaan begrijpen, dan moeten we begrijpen dat wanneer Bhagwan's zijn creatie aanwezig is, dat we alles kunnen omvormen in een mandir. Er is geen locatie waar geen mandir kan worden. Alles kan worden. En vandaag is dit een mandir geworden waar de deities, de murtis aanwezig zijn, de sadhu aanwezig zijn, hele mooie kirtan gezongen wordt. Neem het tot je. Volg ons en probeer zoveel mogelijk aanwezig te zijn. De programmering die wij eigenlijk aan jullie presenteren en probeer er voordeel mee te doen. Ik dank u zeer. Check out the trophies, check it out, and check it out, and check it out, and check it out. Marhaat zal vandaag Hindi spreken, maar we hebben allemaal een vertaalapparatuur voor de mensen die niet Hindi machtig zijn. Dus als jullie die handen even kunnen opsteken die een vertaalapparaat denken nodig te hebben, dan zal onze Sevaks jullie daarin bedienen. Dus hou die handen even omhoog als jullie denken van ik versta het niet zo goed. Het is belangrijk dat jullie elke woord dat jullie nemen en het woord vertaald met een apparatuur. En ik wil jullie vrienden vragen na de hele lezing de apparatuur weer terug te geven en aan degene die jullie het gegeven. Bedankt te zeggen. Hare Krishna. Bedankt voor jou. Hare Krishna. Hare Krishna. Ek bhajan hai. O bhajan ka naam hai Mangal Ki. हमारे जो बड़े बड़े गुरुजी थे हमारे जो गुरुजी जब कोई काम प्रारंभ करते थे शुरुआत करते थे तब ये मंगल गीत को साथ में शुरुआत करते थे क्योंकि इसका नाम ही मंगल गीत मंगल गीत का मतलब है आप लोग भी अपना घर में जब कोई शुभ काम करने जाते कोई भी शुभ काम करना चाहते हो अगर ये भजन के द्वारा वो शुभ काम को करो वो काम जरूर बढ़िया हो जाएगा वो काम बहुत ही अच्छा होगा इसलिए इसका नाम है मंगल गीत कहते ये मंगल गीत में आज श्रीमती राधा रानी का जन्म तिथि है कहते ये मंगल गीत में श्री राधा रानी का महिमा इसमें है
ये मंगल गीत का इतना प्रभाव है, अगर कोई भी ये भजन को कहीं भी गाए भगवान रह ही नहीं सकते, कृष्ण रह ही नहीं सकते। इसलिए कृष्ण को वहाँ आना ही पड़ेगा, कृष्ण को वहाँ आना पड़ेगा, क्योंकि ये मंगल गीत में श्रीमती राधा रानी की महिमा इसमें गाई गई। इसलिए आप लोग हिंदी में एक भजन सुने होंगे, बोले राधे राधे रटो चले आएंगे बिहारी, राधे राधे रटो चले आएंगे बिहारी, आएंगे बिहारी चले आएंगे बिहारी, आएंगे बिहारी चले आएंगे बिहारी। वहां पर कृष्ण को आना ही पड़ता है, इसलिए ये भजन में श्री राधा रानी की इसमें महिमा। कहीं भी ये भजन कोई भी गाए भगवान को कृष्ण को वहां आना ही पड़ता है, क्योंकि इसमें श्री राधा रानी के नाम इसमें महिमा को ये भजन में गाए गए। कभी श्री जगन्नाथपुरी में कोई एक माता जी बैगन तोड़ते समय ये भजन गा रहे थे, जगन्नाथ जी मंदिर छोड़ करके जगन्नाथ जी उनको वहां पर आना पड़ा, और बैगन तोड़ रही थी, बैगन पेड़ में कांटा होती है, कांटा से भगवान के सारे वस्त्र सब के सब फट गया, भगवान का शरीर में सब के सब खरज दाग भी आ गया, लेकिन जगन्नाथ जी कृष्ण आकर के चुपचाप सो गए। सवेरे जब पुजारी ने देखा भगवान की वस्त्र फटे हुए हैं और भगवान का शरीर में सब कांटा का तार पड़ा था, तो उन्होंने राजा को, पूरी राजा को खबर दिया, राजा परम भक्त भगवान की। जब राजा आकर के जगन्नाथ जी से पूछे, भगवान उनसे डायरेक्ट बात करते थे, ठाकुर जी कृष्ण उनसे बात करते थे, जब उन्होंने पूछा प्रभु जी ये सब कपड़े कैसे फट गए, ठाकुर जी स्वयं बोले, बोले कोई मेरे एक भक्त ये भजन गा रहा था जिसमें श्री राधा रानी की महिमा, अगर ये भजन कहीं गाया जाए तो मैं रह नहीं सकता, मेरे को वहां जाना ही पड़ेगा। इसलिए ये भजन भगवान को बड़ा प्यारा है, इसमें भगवान और राधा रानी की महिमा। हम ये भजन का दो लाइन गाए, ठीक है, आप लोग मेरे पीछे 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 दोहराएं। और जगन्नाथपुरी में श्री जगन्नाथ जो राजा, उन्होंने अनाउंसमेंट किया ये भजन को केवल वहीं पर गाया जाए जहाँ पर केवल कृष्ण है, नहीं तो भगवान को कष्ट होता है। इसलिए हम यहाँ पर भगवान कृष्ण दही कृष्ण खड़े हुए, राधा रानी खड़ी हुई, इसलिए भगवान को कहीं जाना नहीं पड़ेगा, क्यों ठाकुर जी ऑलरेडी यहाँ पर है, ठीक है। मैं दो लाइन गाता हूँ, मेरे पीछे पीछे गाना है, बजाय जय दे बहरे, जया जया दे बहरे, जया जया दे बहरे, जया जया दे बहरे, आय जया जया दे बहरे, जया जया दे Yeah.
ये संस्कृत भाषा में कहते हैं भगवान को इतने प्यारा क्यों है, इसमें राधा जी की इतने प्यारा क्यों है, इसमें वर्णना करते हैं राधा रानी के जितने श्रृंगार है। राधा रानी कौन सा वस्त्र धारण करती है, बोले नील वस्त्र लो नील रंग, तो ये मैया धारण की जो मैया जो वस्त्र पहनी ये नील वस्त्र है, इसलिए कहते राधा रानी कहती है नील वस्त्र उसमें उतना मिला हुआ होता है, और नील वस्त्र को कोने में जो बैठी उसका भी रंग है, इसलिए कहते राधा रानी का ये वस्त्र नील रंग क्यों पहनती है, कारण क्या है, कहते कृष्ण का जो रंग है कृष्ण का रंग कैसे था, नील रंग है श्याम रंग है, इसलिए मानो राधा रानी, इसलिए राधा जी का एक नाम श्यामा है, बोले श्यामा क्यों, कहते जो श्याम रंग में जो रंगी हुई कृष्ण रंग में जो रंगी हुई, इसलिए राधा जी की जितने श्रृंगार है, कहते राधा रानी कान में जो कुंडल पहनती है, बोले किस चीज की कुंडल पहनती है, बोले कृष्ण कथा का, मतलब राधा जी के कानों में कृष्ण कथा के सिवा है और कोई चीज उनको कान में प्रवेश नहीं करती है। कहते आंख में जो काजल पहनती है वो किस चीज की, बोले कृष्ण के सिवाय कृष्ण को छोड़ करके उनकी आंख में और कोई चीज नहीं दिखती है। जहां जहां नेत्र पड़े तहां कृष्ण स्फुरे, जहां जहां उन नेत्र पड़ती है केवल कृष्ण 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 दर्शन करती है। राधा रानी की जो चुनरी ओढ़ती है, कहते चुनरी का रंग कैसे है, बोले गुलाब, कहते गुलाल रंग है। आज जो माता है जो गुलाल रंग पहन कर आए ना, सब कैसे देखो सब गुलाल रंग के साड़ी पहन करके आई है, बोले क्यों, देखो हमारा रंग भी देखो हमारा कपड़ा है ना ये गुलाल रंग, कहते राधा रानी कहते गुलाल रंग की कपड़े से अपना शरीर पे क्यों ओढ़ती है, कहते ये जो रंग है ये गुलाल रंग है। हम कहते हैं ना आज बीरज में होरी रे रसिया, आज बीरज में होरी रे रसिया, होरी रे राधा जी के ऊपर में जो रंग जो गुलाल रंग उसका रंग कैसे, ये गुलाल रंग है, इसलिए एक दूसरे के ऊपर में वो गुलाल रंग करती है। कहते गुलाल क्या चीज है, कहते अनुराग, मतलब राधा रानी अपना अनुराग से कृष्ण को भिगा देती है और कृष्ण अपना अनुराग रंग से श्री राधा रानी को भिगा देती है, दोनों दोनों को अपना प्रेम से भिगा देती है। इसलिए राधा रानी है, इसलिए ऊपर का जो चुनरी का रंग है और गुलाल रंग है। बोले कृष्ण कौन सा वस्त्र धारण करते हैं, कृष्ण जो वस्त्र धारण करते कौन सा है, बोले पीत वस्त्र है, हैं कहते ये श्री पीत वस्त्र, पीत जानते हल्दी रंग है, ये गोपी बहन करके आ गई, इसलिए कहते ये हल्दी हल्दी रंग की, हाँ ये पीला रंग की येलो कलर का कृष्ण वस्त्र, बोले क्यों, बोले राधा रानी का जो रंग है वो तप्त कांचन होगा, राधा जी की जो रंग वो येलो रंग है, हैं इसलिए मतलब राधा रानी कृष्ण को प्रेम करते हैं और कृष्ण श्री राधा रानी को प्रेम करती है, इसलिए राधा रानी के जितने श्रृंगार है वो सारे श्रृंगार केवल कृष्ण भक्ति का श्रृंगार है, और कृष्ण जितने श्रृंगार धारण करते हैं कृष्ण के कान में भी कुंडल है, किस चीज की, कहते राधा जी की है, कथा छोड़कर के उनको कान में और कोई चीज प्रवेश नहीं करता, सुनते हैं तब राधा रानी की कथा, इसलिए ये जो भजन में कहते श्री राधा रानी की महिमा इसी भजन में, इसलिए भगवान कहीं भी इसलिए राधे राधे रथ पर चले आएंगे बिहार, इसलिए ये भजन राधा रानी को बड़ा प्यारा है और ये भजन कृष्ण को बहुत प्यारा ये भजन है। अगर आप भी अपना घर में कोई भी शुभ काम करो ये भजन को साथ में करना, घर में तुम्हारी कोई बाधा विपत्ति नहीं आएगी, घर में किसी तरह का कोई समस्या नहीं आएगी,
कोई विपत्ति नहीं आई, इसलिए कि भजन का नाम है मंगल भी। इसलिए गुरुदेव कोई भी शुभ काम में जरूर ये भजन को गाते थे और गवाया करते थे। और इसका और एक लाइन हम गा देते, बोले जय जय दे बहरे, जय जय दे बहरे, जय ईश्वर है। ईश्वर मतलब क्या है? जो है को नहीं, नहीं को जो है कर सकते हैं। हम ताली को बजाते हैं, जब हम किसको स्वागत करते हैं तब हम ताली बजाते हैं। यहाँ पर किसकी स्वागत हो रही है? भगवान की स्वागत हो रही है। अगर भगवान की स्वागत तुम अगर ताली बजाओगे ना, तुम्हारी भाग्य रेखा अगर थोड़ी सी इधर उधर हो, सब भगवान सब सही करते हैं, क्योंकि भगवान की स्वागत में ताली बजा रहे। तो मेरे तरफ में देख लो, ये माताओं का ये उल्टा ये भाग्य रेखा देख लो, कि अगर ये रेखा जिसको जितने बढ़िया होगा ना, आप खुद देख सकते हो, हैं? ये रेखा जितने जिसको बढ़िया होगा उसका भाग्य उतना बढ़िया होगा। और भाई लोगों के लिए ये सीधा हाथ है, आप खुद देख सकते हो। इसी रेखा के ऊपर में सब कुछ निर्भर करता है, आप स्वयं देख सकते हो। देखो ये एक लाइन, ये दूसरा लाइन, अगर ये रेखा दोनों लाइन को अगर क्रस करता है, अगर ऊपर में त्रिशूल रूप धारण करता है, शंकर जी का हाथ में जो त्रिशूल, समझो तीन जगत में तुम्हारी जय जयकार है। खूब पैसा आएगा, परिवार बढ़िया रहेगा, जीवन में शांति सुख रहेगा। आप स्वयं अपना हाथ को देख सकते हो, पैसा की जरूरत नहीं, बगल हीरो में देख सकते हो, है? लेकिन आप ताली बजाने से पहले देखो, आप ताली बजाने के बाद में देखो, अब ताली बजाने से पहले देख लो और ताली बजाने का बाद में देख लेना, भगवान सारे रेखा को सही कर देंगे, हैं? इसलिए अगर संसार में बहुत दुखी दुखी, किसी एस्ट्रोलॉजी को पास में जाने का जरूरत नहीं, भगवान के सामने बैठ जाओ, भगवान का नाम को लेकर ताली बजाओ, तुम्हारी भाग्य बदल जाए। इसलिए जो जितने जोर से ताली बजाए ना, भाग्य बदल जाए। और ताली बजाने से देखो, आप लोगों को पता है एक आकुप्रेशर नाम सुना हो, आकुप्रेशर का, ये एक तरह का आकुप्रेशर है जो, हाँ, ये अब रामदेव बाबा का योगा देखना, रामदेव बाबा का योगा देखना, वो बताते हैं ना, यहाँ पर दबाव कैंसर सही होगा, यहाँ पर डायबिटीज सही होगा, यहाँ पर तुम्हारी लीवर सही होगा, बताते ना। इसलिए एक तरह की जो ताली बजाना है एक तरह का आकुप्रेशर है, इसलिए जोर जोर से बजाना। बोले हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण Krishna Krishna Hare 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 Rama
एक वृत्वा तु कृष्णस्य नाम एकतद प्रजच्छति। तो कई श्लोक है कहते विष्णु सहस्त्र नाम को अगर तीन बार कोई करे, मतलब 3000 विष्णु का नाम ले जो फल मिलेगा, एक बार कृष्ण नाम करने से वही फल मिलेगा। मतलब एक कृष्ण नाम समान 3 बार राम का नाम बराबर है। ये कृष्ण श्लोक वाला में परिपूर्ण है। अभी माता पार्वती अभी कृष्ण का नाम जप करती है, एक दिन फिर शंकर जी बुलाते हैं पार्वती, एक रहस्य बात बताया। ये बात अभी तक मैंने किसको बताया है? बोले क्या रहस्य है? बोले कृष्ण नाम से भी एक श्रेष्ठ नाम है। बोले कृष्ण नाम से भी श्रेष्ठ नाम, कृष्ण तो सोलोकला में परिपूर्ण है, वो तो पूर्ण ब्रह्म है। बोले मैं थोड़ी बता रहा हूँ, यदि ये कृष्ण स्वयं ये चंद्रमा को ये बात कृष्ण स्वयं बताए थे। बोले ये चंद्रमा, बोले मम नाम सतनापि राधा नाम सदूतमम। ये स्वयं ये कृष्ण स्वयं कह रहे हैं चंद्रमा जी को। इसलिए कृष्ण ये चंद्रमा जी को कहते, बोले हे चंद्रमा अगर मेरे नाम कोई 100 बार कोई मेरे नाम ले, कितना बार ले, कितना बार ले, 100 बार अगर कोई मेरे नाम को लेता है, अगर कोई एक बार श्री केवल श्री राधा जी का नाम लेते हैं, एक बार श्री राधा रानी का नाम ले, कृष्ण कहते मेरे 100 नाम के समान एक श्री राधा जी का नाम। आप लोग कौन कौन वृंदावन गए हो? हाथ उठा, कौन कौन वृंदावन गए? हाथ उठा, कौन कौन वृंदावन, जोर से हाथ उठा, धीरे धीरे उठा, हर कोई भी उठा ही नहीं रहे, शर्म लग रहा, जोर से हाथ उठा। आप देखना वृंदावन तो भगवान श्री वाक्य बिहारी कृष्ण का राज्य, आप देखना वहां पर कोई भी कृष्ण कृष्ण नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? जोर से बोलो, और जोर से। इसलिए वृंदावन में देखना वो सबके सब श्री राधा रानी का नाम लेते हैं, कोई कृष्ण कृष्ण वहां पर कोई कृष्ण कृष्ण नहीं बोलते हैं। कहते वहां पर सबके सब राधा रानी का, राधा जी का नाम क्यों लेते हैं? वहां पर कृष्ण कृष्ण क्यों नहीं कहते हैं? ये कृष्ण ये बात वो कृष्ण स्वयं कहते हैं। कृष्ण कहते हैं राब्द कुर्बन तस्मात् ददामि भक्ति उत्तमम्। भगवान स्वयं वाक्य विहार कहते हैं, कहते राधा है, अगर कोई केवल रा अक्षर कोई उच्चारण कर ले, कृष्ण कह रहे हैं मैं तो सोचन में पड़ जाता हूँ, इसको मैं क्या दूं, मेरी राधा जी का उन्होंने रा अक्षर बोल दिया। कृष्ण कहते हैं रा अक्षर की इतने महिमा, कहते विश्व ब्रह्मांड में उसको देने के लिए मेरे पास में कुछ नहीं मिलता, मैं खुद को खुद दे देता हूँ, आज समय तेरा ही हो गया, आज में तेरा ही हो गया। अगर कोई धा बोल दे ना, रा और धा बोल दे, कृष्ण कहते हैं ये 2 अक्षर सुनने के लिए भी उसको पीछे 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 चलता रहता है। इसलिए बोले राधे राधे रब पर चले आएंगे, अरे जोर से बोलो आएंगे बिहारी। इसलिए राधा रानी का नाम लेने पर भगवान आते हैं। इसलिए ये जो हरे शब्द है, हम जो हरे कृष्ण नाम लेते हैं, ये जो हरे शब्द है श्री राधा जी का नाम श्री, ये हरे शब्द है, इससे बड़ा नाम दुनिया में कुछ भी नहीं। क्योंकि राधा नाम लेने से 100 बार कृष्ण नाम लेने का फल मिलता है, हैं? अभी प्रश्न है फिर क्या केवल राधे ही राधे ही बोले? अभी प्रश्न आता है कि बोले राधे ही राधे ही बोले, क्योंकि जब एक राधा रानी का नाम समान कृष्ण का 100 नाम समान है, फिर तो भैया राधे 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 बोलो और कुछ बोले नहीं। कहते नहीं, राधा जी का नाम बोलने पर ना वहाँ राधा रानी नहीं आएगी। कहते राधे राधे रट्टो चले आएंगे बिहारी आएंगे, कृष्ण नहीं वहाँ पर राधा रानी नहीं आएगी। अगर तुम बिहारी बिहारी कृष्ण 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 बोलोगे फिर वहाँ पर सिर्फ राधा रानी आएगी। इसलिए उनकी जुगल नाम को लेनी चाहिए, ये जो हरे कृष्ण, एक बार हाथ उठाकर सबके सब बोलो बोले हरे कृष्ण हरे हरे
मेरे साथ में दो मिनट ये महामंत्र गा लो, ठीक है? मेरे पीछे पीछे जोर जोर से बोलना, बोले हरे कृष्णा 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 हरे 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 Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
बड़े सौभाग्यवान हैं, क्योंकि आज श्री राधा रानी का जन्मदिन है। और जो राधा रानी है ना, बड़ी दयालु, राधा रानी बड़ी दयालु, राधा रानी बड़ी कृपालु। इसलिए वृंदावन में सबके सब श्री राधा रानी का नाम सबके सब लेते हैं। अभी प्रश्न है, अरे राधा रानी कौन है, ये कहाँ से आई है? इसलिए इनकी कथा भागवत में और विभिन्न पुराण में राधा रानी की अनंत महिमा राधा रानी की आती है। इसलिए वेदों में, भागवत में, पुराण में बताया, कहते कृष्ण कौन है, बोले जो कृष्ण है वो अद्वैत ज्ञान परतत्व है। इसका मतलब है जिनकी सिवाय जगत में और कुछ है ही नहीं, इसलिए उनको असमर्थ तत्व बताया, एक मेव अद्वितीय। बोले जो सृष्टि से पहले भगवान केवल कृष्ण ही एक थे, दुनिया में कुछ भी नहीं था, जिसको वेद में कहते हैं। अभी कृष्ण सोच रहे हैं मैं अकेला हूं, लेकिन अकेला तो आनंद नहीं मिलता, इसलिए जगत में लोग फिर शादी क्यों करते हैं? शादी तो इसलिए करते हैं ना, अकेला तो अच्छा नहीं लगता है, फिर हम दो हो जाए। इसलिए कृष्ण अभी सोच रहे हैं मैं अकेला हूं, लेकिन अकेला मैं लीला नहीं कर सकता है, अकेला मैं लीला कर ही नहीं सकता हूँ जब तक हम दो नहीं हो। अभी कृष्ण आनंद लेना चाहते हैं, क्योंकि वेद में उपनिषद में बताया भगवान कौन है, बोले भगवान केवल आनंदमय भगवान, आनंदमय ब्रह्मा, भगवान का आनंद स्वरूप। भगवान को बताया भगवान रस स्वरूप है, वो अखिल रसामृत मूर्ति है भगवान, केवल रसी रस है भगवान है। इसलिए श्री वल्लभाचार्य जो कहते हैं भगवान कौन है, उन्होंने पूरा इनके ऊपर एक अष्टक लिखा है, बोले अधरंग माधुर बदनंग माधुर नयनंग माधुर चरितंग माधुर गमनंग माधुर हृदयंग माधुर माधुराधिपते रखिलंग माधुर। इसलिए कहते भगवान की देखना मीठा, इनकी बोलना मीठा, इनकी चलना मीठा, भगवान पूरा रसी रस है, जैसे रसगुल्ला खाते हैं ना, इसलिए जिधर से खाओ वो रसी रस, आनंद आनंद। इसलिए भगवान केवल मीठा ही मीठा भगवान है। अभी प्रश्न है, बोले भैया हम लोग कौन है, बोले अमृतस्य पुत्र, हम भगवान के संतान है, जिसको कृष्ण गीता में कहते हैं ममैवांस जीवलोके जीवभूत सनातन। हे अर्जुन, जितने जगत में जीव है सबके सामने बच्चे हैं, हम भगवान की संतान हैं। इसलिए कहते हैं ना, तुमैव माता च पिता तुमैव, तुमैव बंधुस्स सखा तुमैव, तुमैव विद्यां द्रविण तुमैव, तुमैव सर्वं मम देव। अभी भगवान रस स्वरूप, आनंद स्वरूप भगवान है। अभी वो आनंद रस को हम कैसे ग्रहण करें, भगवान का रस स्वरूप ये रस को हम आस्वादन कैसे करें? इसलिए भगवान स्वयं अपना लीला विस्तार करने के लिए, अपना रस को आस्वादन कराने के लिए भगवान चाह रहे हैं, क्योंकि भगवान बड़े दयालु, ठाकुर जी बड़े कृपालु, ठाकुर जी बड़े दयालु हैं। इसलिए एक समय भगवान कृष्ण गोलोक वृंदावन में कल्प वृक्ष के नीचे भगवान कृष्ण खड़े हुए। अभी कृष्ण सोच रहे हैं मैं लीला करूंगा, रास लीला करूंगा, लेकिन एक स्वरूप में हो ही नहीं सकता है। जब उन्होंने इच्छा की तब कृष्ण का जो बाम अंग फड़कना शुरू किया, कंपन होना शुरू किया, कंपन होते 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 कृष्ण का बाम अंग से एक अद्भुत दीपन नारी प्रकट हुई, जो 16 श्रृंगार धारण की हुई है, द्वादश आभरण को दो धारण की हुई, तब श्री रास मंडल से वो प्रकट हुई। इसलिए उनका पहला अक्षर हो गया रा, लेकिन वो प्रकट होकर के सुंदर सुंदर पुष्पों को चयन करते हुए कृष्ण सेवा के लिए धावित हुई। धावित मतलब होता है दौड़ना, वो धावित हुई, इसलिए उनका नाम पड़ गया रा और धा उनका नाम पड़ गया। कहते इसलिए कृष्ण का बाम अंग से राधा रानी प्रकट हुई। कहती जितने सब लक्ष्मी ये कौन है, उमा
रमा, सत्या, सच्ची, लक्ष्मी, पार्वती, दुर्गा, ये सब कौन है? बल्कि राधा रानी ही है, राधा रानी ही वो अनंत रूप में इनके शरीर से ये जितनी सब शक्तियां हैं सब राधा रानी से प्रकट होती, अनंत शक्ति। फिर कृष्ण का डाण अंग से कभी श्री बलदेव प्रभु प्रकट हुए, और ये बलदेव प्रभु से जितने मत्स्य, कुर्मा, बराह, नृसिंह, बामन, परशुराम, राम ये जितने अवतार है, कभी श्री भगवान कृष्ण का बाम अंग से बलदेव प्रभु प्रकट हुए, इनसे ये सारे अवतार ये प्रकट हुए। इसलिए जो भगवान कृष्ण है यही सर्व कारण का कारण ये भगवान कृष्ण। ये बात को कौन कह रहे हैं? आप और मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात को स्वयं पितामह ब्रह्मा जी कह रहे हैं। बोले ईश्वर परम कृष्ण सचिदानंद विग्रह अनादि राधि गोविंद सर्व कारण कारण। ये जो कृष्ण है ये अनादि की आदि के जो आदि है, सारे मूल कारण का कारण ये भगवान, ये कृष्ण चंद्र सबका मूल कारण है। और श्री इनके जो धादिनी शक्ति स्वरूपिणी ये श्रीमती राधा रानी इनकी प्रकाश है, इसलिए वो प्रकाशित तो हुई। कृष्ण चाहते हैं, हम लीला करना चाहते हैं, कृष्ण रसास्वादन करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने श्री राधा रानी रूप में प्रकट हुई। इसलिए अगर हम कृष्ण को प्राप्त करना है, इसलिए इनका नाम क्या बोले राधिका है। इसलिए ये गौतम तंत्र में एक सुंदर श्लोक राधा रानी की कितने नाम है और वो नाम के अलग अलग नाम बताए। बोले देवी कृष्णमय प्रोक्ता राधिका पर देवता सर्व लक्ष्मीमय सर्व कांति सन्मोहिनी परा। ये श्लोक में राधा रानी के अलग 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 नाम बताए, क्यों इनका नाम अलग अलग। पहला नाम देवी, देवी मतलब क्या? बोले दोत्तमना परम सुंदरी। हम कहते हैं ना, देखो ये जो स्त्री एक देवी जैसी लग रही, देवी मतलब क्या? बड़े प्रकाशमान, बड़े प्रकाशमान। इसलिए राधा रानी से सुंदर जगत में कोई नहीं। एक उदाहरण दिया, देखो ये जगत में जितने स्त्रियां हैं, पृथ्वी में जितने स्त्री, ये स्त्री की सौंदर्य को अगर जितने एकत्र, जितना मिस वर्ल्ड, मिस वर्ल्ड कहते हैं ना विश्व सुंदर, जितने सारे सुंदरी, मिस यूनिवर्स जिसको कहते हैं, कभी जगत में जितने मिस यूनिवर्स है, कभी जितने स्त्रियां हैं, कभी इनकी सुंदरता को एकत्रित कर लो, सबकी सुंदरता को, वो जा करके स्वर्ग में जो अप्सरा रहती है, रंभा, उर्वशी, मेनका, तिलोत्तमा, ये जो अप्सरा रहती है, सब स्त्रियों का सुंदरता मिलकर के एक स्वर्ग की अप्सरा को साथ में बराबर, समझो स्वर्ग के स्त्रियां कितने सुंदरी। कहते स्वर्ग में जितने रंभा उर्वशी मेनका जितने सुंदर स्त्रियां, इनकी सुंदरता को एकत्रित कर लो, एकत्रित करोगे एक लक्ष्मी को साथ में बराबर। लक्ष्मी एक नहीं, लक्ष्मी अनंत है, जैसे मत्स्य, कुर्मा, बराह, नृसिंह, इनका अलग अलग लक्ष्मी सबकी। कभी जितने सारे लक्ष्मी हैं, इनके सारे सुंदरता को एकत्रित कर लो, वो जा करके एक गोपी को साथ में बराबर रखती है। जो वृंदावन में जब जो गोपियां रहती हैं, उनको साथ में इनकी सुंदरता के बराबर हो सकती है। बोले जितने गोपियां हैं, कितने 100 करोड़ गोपियां, कृष्ण जब रास किया ना, वो 100 करोड़ गोपियों को साथ में रास किया। बोले जितने सारे गोपियों की सुंदरता को अगर मिला दोगे ना, राधा रानी इतने सुंदरी, कहते उनकी चरण की नख की छटा, राधा रानी की चरण की नख में इतने प्रकाश है, कहते राधा जी की चरण की नख की प्रकाश को सामने ये जितने इनकी सुंदरता समा जाएगी, इतने सुंदर इस राधा रानी। बोले श्रीमती राधा रानी की जोर से जगा लेगा। आज राधा रानी का जन्मतिथि है ना, अगर राधा रानी कृपा कर देगी ना कृष्ण, तो जल्दी जल्दी चुटकी बजाती मिल जाएगी। राधा रानी की कृपा हो जाएगा तो कृष्ण कहीं दूर नहीं। इसलिए जोर से बोलो, बोले श्रीमती राधा रानी की। इसलिए उनका एक नाम है देवी। इसलिए कृष्ण कभी कभी सोचते हैं, भैया
मैं इतने सुंदर हूँ, कृष्ण कम सुंदर नहीं, कृष्णा कम सुंदर नहीं, कृष्णा इतने सुंदर है। भागवत में बताया स्वयं लक्ष्मी जब कृष्णा की सुंदरता को सुनती हैं, नारायण बहुत सुंदर है, हैं? लेकिन जब लक्ष्मी कृष्ण की सुंदरता का बात सुनती हैं, वो छोड़ देती हैं कैलाश और वृंदावन में कठोर तपस्या कर रही है लक्ष्मी। इतने कृष्ण सुंदर, कृष्ण को पाने के लिए कहते कृष्ण इतने सुंदर है जो नारायण भी कृष्ण रूप को देखने के लिए चोरी करते हैं। कृष्ण इतने सुंदर है, कृष्ण जब अपना परछाई को किसी मणि स्तंभ में मिरार में अपना रूप की परछाई देखते हैं, कृष्ण स्वयं पागल हो जाते हैं। बोले भैया इतने सुंदर कौन है? कृष्ण अपना परछाई को देख करके ये कौन है इतने सुंदर? इसलिए हमारे संप्रदाय में भी संत हुए, बोले भैया खबरदार वृंदावन मत जाओ, मना कर देते हैं, खबरदार वृंदावन मत जाओ। बोले भैया हम तो सारा दुनिया चाहते वृंदावन, चलो चलो, आप कह रहे हो वृंदावन मत जाओ। बोले देखो अगर वृंदावन गए ना, वहां पर एक भगवान की मंदिर, एक बांके बिहारी भगवान गोविंद देव का मंदिर, वहां तो प्यार पड़नी नहीं चाहिए। बोले भैया उनको तो देखने के लिए हम जा रहे हैं वृंदावन। बोले भैया अगर भूल से चले गए ना, उनको तरफ में एक नजर मत डालना, उनको आंखों में आंख मत बुलाना, क्योंकि उनको जो आंखों में ऐसे जादू है, अगर एक बार अगर उनको देख लिया ना, फिर तो ये सारा दुनिया में तुम्हारे मन करने लगेगा, राधे राधे बोल और उसी वृंदावन में डोल, फिर तो पागल होकर वृंदावन घूमते रहोगे। क्योंकि कहते सरू पर नयन हरे क्यों नाई घर मिले, तब तक ये संसार का रूप को देखते रहोगे जब तक एक बार उनको नहीं देख लेते हो, हैं? क्योंकि उनका जो रूप में जादू है उनकी रूप में जादू है, हैं? कृष्ण बहुत सुंदर है, लेकिन कृष्ण सोच रहे मैं इतने सुंदर हूँ, लेकिन जब मैं राधा रानी को दर्शन करता हूँ, जब मैं राधा रानी को दर्शन करता हूँ, बोले बंसी करान निपसित स्खलितम शिखंडम। अगर जब मैं राधा रानी का दर्शन करता हूँ, मैं जो बंसुरी बजाता हूँ ना, मेरे बंसुरी कहाँ गिर पड़ती है हाथ से? मेरे सर पर जो मयूरपंख है वो मयूरपंख कब गिर पड़ता है? और जो मैं वस्त्र पहना हूँ पीताम्बर, पता नहीं ये पीताम्बर कब खिसल जाता है मेरे को पता ही नहीं चलता है। और कभी कभी तो राधा रानी इतने सुंदरी, अगर एक बार मेरे को तेरे से चित्तवर्ण से देख लेना, वो तेरे से चित्तवर्ण नहीं, वो तीर है, इनकी सुंदरता को देख करके मैं स्वयं नीचे गिर पड़ता हूँ। इतने कृष्ण सुंदर इतने हैं, लेकिन उनको भी मात करने वाली कौन है? श्रीमती राधा रानी। इसलिए उनका नाम बोले देवी, है ना, देवी मतलब जो परम सुंदरी है। दूसरा नाम देवी कृष्णमयी। बोले कृष्णमयी का मतलब क्या है? बोले कृष्ण जिसकी बाहर और भीतर कृष्ण है, हैं? कृष्णमयी मतलब राधा जी का एक नाम है श्यामा है, श्यामा मतलब है जो संपूर्ण कृष्ण भक्ति रस में जो डूबी रहती है, हर समय कृष्ण भक्ति रस में जो डूबी रहती है, इसलिए उनका नाम श्यामा है, कृष्णमयी। जहां उनकी नेत्र पड़ती है उधर ही कृष्ण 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 उनको दिखती है, कृष्ण के सिवाय उनको और कोई चीज दिखती नहीं, इसलिए उनका नाम देवी कृष्णमयी प्रवक्ता। तीसरा नाम है राधिका। क्या नाम है? बोले उनका नाम राधिका नाम क्यों पड़ा? इसको श्री गोपाल तापनी उपनिषद में बताया, इसलिए उनका नाम राधिका नाम है। बोले कृष्ण भी जिनकी आराधना करती है, कृष्ण भी जिनकी आराधना करती है। वृंदावन गए ना, कौन कौन गए था हाथ उठाए? अब देखना वहां पर एक सेवा कुंज है, एक वहां पर सेवा कुंज वृंदावन में निकुंजवन है, उसका नाम सेवा कुंज क्यों नाम पड़ा? कारण क्या? बोले कारण श्री रसखान कहते हैं, इसलिए रसखान कहते हैं मैंने सारे वेद पुराण उपनिषद में सारा दुनिया में कृष्ण को ढूंढ लिया, लेकिन कृष्ण कहीं नहीं मिले, लेकिन उनको ढूंढते ढूंढते जब वृंदावन में गया तब कृष्ण मिले। बोले कहाँ पर मिले? बोले सेवा कुंज में मिले। बोले क्या करते हुए मिले? बोले बैठ पैलट राधिका पाया, वो जो परात्पर तत्व जो भगवान कृष्ण जिनकी सेवा हैं, कहते जिनकी सेवा ब्रह्मा शंकर नारद जिनकी सेवा करते हैं, कृष्ण वो किसकी सेवा करते हैं?
कृष्ण श्री राधा रानी की सेवा करते हैं, इसलिए ये पद का नाम है श्री सेवा कुंज है, कृष्ण जिनकी सेवा किए है। राधा मतलब राधा, कृष्ण ने आराध्यते इति राधा, कृष्ण भी जिनकी सेवा करते हैं और कृष्ण जिनकी सेवा करती हैं, राधा रानी कृष्ण सेवा करती हैं और कृष्ण राधा रानी की सेवा करते हैं, इसलिए इनका नाम है राधिका। राधिका की तीसरा अर्थ क्या है, बोले जब कृष्ण को जो आराधना करती है, बात कृष्ण का जितने सखियों में सर्वश्रेष्ठ सखी कौन है, बोले श्रीमती राधा रानी ये सर्वश्रेष्ठ सखी। इसलिए आप लोग भागवत सुने होंगे, जब रासलीला करते करते जब राधा रानी रासलीला छोड़ करके चली जाती है, अभी कृष्ण भी गोपियों को छोड़ करके राधा रानी को ढूंढने के लिए चले गए, अभी कृष्ण राधा रानी को लेकर के पुष्प सुंदर सुंदर पुष्प चयन करते हुए राधा रानी को सुंदर रूप में श्रृंगार कर रहे थे, इतने में गोपियां ढूंढ रही थी कृष्ण गए कहां, कृष्ण गए कहां, अभी उन्होंने ढूंढते ढूंढते कृष्ण का दो चरण चिन्ह देखा, कृष्ण की सुंदर सुंदर दो चरण चिन्ह देखा, बोले देखो देखो ये कृष्ण का चरण चिन्ह, कृष्ण इधर से होते हुए गए, लेकिन जब और थोड़ी दूर गए ना, देखा कृष्ण का दोनों चरणों को बीच में एक छोटी सी एक प्यारी चरण चिन्ह है, बड़ी सुंदर चरण चिन्ह। तब श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं अनयाराधितनुनम भगवान हरि ईश्वर। देखो यहाँ पर तो सब गोपियां थी, सौ करोड़ गोपियां थी कृष्ण की, लेकिन भगवान कृष्ण किसको साथ में लेकर गए, बल्कि बोले यही सखी को लेकर गए, क्योंकि जितने सखियों में ये सर्वश्रेष्ठ ये सखी, बल्कि वो कौन है, बल्कि ये श्रीमती राधा रानी। मतलब कृष्ण यद्यपि सभी को प्रेम करते हैं, लेकिन सर्वोत्तम रूप में प्रेम किसको करते हैं, बोले श्री राधा रानी को करते हैं, इसलिए उनका जो चौथा नाम श्री राधिका, बोले परा देवता। राधा रानी का एक नाम है परा देवता, परा देवता मतलब है जितने देवियां और जितने देवता किसको आराधना करती हैं, बोले श्रीमती राधा रानी को आराधना करती हैं, हैं, और इसलिए उनका नाम सर्वलक्ष्मीमयी। सर्वलक्ष्मीमयी मतलब कहते जगत का माँ कौन है, जगत का माँ कौन है, बोले श्री राधा रानी जगत का माँ है। जगत का माँ कौन है, कृष्ण तो हो गए पिता, और माता जी कौन है हमारी, कृष्ण तो हो गए तुम्हें वो माता जी और पिता तुम्हें यद्यपि, किंतु सबका मूल माँ कौन है, बोले श्रीमती राधा रानी, ये जगत की माँ श्री राधा रानी है। इसलिए ये क्या करती है, हाँ देखो एक हमारी संप्रदाय में दो संत है जो भक्त लोग तो सब जानते हैं, भले एक रूप गोस्वामी और एक सनातन गोस्वामी, ये दो भाई थे। पहले ये दोनों भाई उसी समय नवाब का ये मंत्री पद में थे, लेकिन जब सब छोड़ करके भजन करने के लिए दोनों भाई आए, कभी कभी ये दोनों भाई इकट्ठे होकर के आपस में कभी कभी भगवान की चर्चा करते थे। एक दिन श्री सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी के पास में आए और दोनों बैठ करके हरी चर्चा कर रहे थे। अभी रूप गोस्वामी के मन में इच्छा हो रही है, बड़े भाई बड़े दिन में आए, इनको कुछ खिलानी चाहिए, बोले क्या खिलाए, बोले इनको खीर बहुत प्यारा लगता है, इनको खीर बहुत प्यारा लगती है, इसलिए आज हम इसको खीर खिलाएंगे। लेकिन उसी समय चारों तरफ पे घना घोर जंगल, वहां पर कुछ व्यवस्था नहीं, अभी खीर खिलाएंगे कहाँ से, बोले राधा रानी स्वयं दूध लेकर के आती है, चीनी दूध काजू पिस्ता सब लेकर के आती है, कहते बाबा बाबा लो तुम लोग खीर बना करके खा लेना, बोले लाली तू चला जा हम खीर बना करके हम खा लेंगे। लेकिन दोनों भाई हरी चर्चा करते करते इतने मस्त हो जाते हैं, वो भूल जाते हैं कुछ बनाना, तब राधा रानी फिर घूम घाम करके आती है, बोले बाबा तो आपस में हरी चर्चा करो, मैं स्वयं खीर बना देती हूँ। राधा रानी अपना हाथों से खीर बना करके जाती है, बोले बाबा ठाकुर जी को भोग ला कर खा लेना, बोले ठीक है लाली कोई चिंता मत करो हम खीर भोग ला कर खा लेंगे। जब उन्होंने खीर भोग लगा करके खीर खाए, लेकिन जीवन में तो बहुत खीर खाए, लेकिन राधा रानी का हाथ का खीर कभी नहीं खाए। कहते उनका जो बड़े भाई सनातन गोस्वामी थे, खीर खा करके तो उनका हृदय प्रेम में गदगद हो गया,
बोले रूप तुमने मन में कुछ इच्छा की थी, बोले हाँ आप बड़े दिनों में आए हो, इच्छा थी आपको हम खीर खिलाएंगे। बोले तुम ये खीर खा करके देखो, ये खीर में कितने स्वाद है, खीर में कितने मीठा है। देखो वो जो छोटी बालिका थी ना, ये और कोई नहीं थी, ये श्रीमती राधा रानी स्वयं आकर के ये खीर बना कर गई है। इसलिए कहते जगत का माँ कौन है, बोले श्रीमती राधा रानी जगत का माँ है। ये दुनिया को जो लालन पालन करने वाले की श्रीमती राधा रानी। इसलिए बोले सर्व लक्ष्मी मई सर्व कांति सन्मोहिनी परा। कहते कृष्ण की जितनी इच्छाओं को राधा रानी अनंत रूप में, कृष्ण की अनंत इच्छाओं को ये राधा रानी पूरी करती है। बोले श्रीमती राधा रानी की। देखो जिस दिन किसका जन्मतिथि हो ना, अगर किसका जन्मतिथि हो उसी दिन वो बहुत खुश रहते हैं। अगर उनसे कुछ मांगो ना ये सब कुछ दे देते हैं, जो कुछ मांगो वो सब कुछ दे देते हैं। इसलिए आज राधा रानी का जन्मतिथि, बताओ आज क्या मांगोगे राधा रानी से, क्या मांगोगे, क्या मांगोगे राधा रानी से। हाँ, एक संत ने बड़े सुंदर एक श्लोक बताया हमें राधा रानी से क्या मांगनी चाहिए। वो कहते हैं बोले हा देवी का तुम्हर गद्द अद्द वाचा जाचे निपत्त दंडवत उद्भटार्थी अस्य प्रसाद मभुदस्य जनस कृत्वा गांधर्वी के निज गणे गण नाम विदे। वो संत कहते हैं बोले हे श्रीमती राधा रानी, अगर आप हमारे ऊपर में कृपा करना चाहते हो, अगर आप हमारे ऊपर प्रसन्न हो, हमें एक चीज दो। बोले क्या है, बोले आपकी जो सेविका है ना, आपका जो दासी है, कि दासियों का दासियों का दासियों का हमें दासी बना दो। यही राधा रानी से मांगना। बोले कृष्ण से भी कुछ मांगनी चाहिए, कृष्ण से भी कुछ मांगनी चाहिए। बोले कृष्ण से क्या मांगोगे, बोलो कृष्ण से क्या मांगनी चाहिए। कहते कृष्ण से भी एक चीज मांगो, हे श्याम सुंदर, हे श्रीखंड शेखर, अगर आप हमारे ऊपर में कृपा करते हो, क्या करो राधा रानी की हमें सेविका बना दो। कभी ये सर्वश्रेष्ठ प्रार्थना, इससे बड़ा प्रार्थना और के कुछ है नहीं। क्योंकि जो राधा रानी का जो चरण है, कहते ब्रह्मेश्वरादि सुदुरूह पदारविंद, राधा रानी की चरण इतने आसानी नहीं। आप लोग वृंदावन गए ना, आप लोग वहां पर गोपीश्वर महादेव देखे होंगे, भगवान जब रास करते हैं शंकर भी गोपी बनकर के आते हैं, शंकर भी गोपी बनकर के प्रभु का रासलीला दर्शन करने आते हैं, लेकिन ये प्रवेश नहीं कर पाए। शंकर भी वहां पर चौकीदारी का काम कर रहे हैं गोपीश्वर महादेव रूप में। बोले ब्रह्मा जी है कृष्ण का बछड़ा सखाओं को चुराया, बाद में जो पता चला कि कृष्ण भगवान है, ब्रह्मा भी प्रार्थना किया है प्रभु अगर ब्रज में कोई अगर पत्थर रूप में जन्म हो जाए, ब्रजवासी मेरे को पत्थर मान कर चरण रगड़े तो हमारा जीवन धन्य हो जाएगा। आप उद्धव जी का नाम सुने होंगे, जब उद्धव जी ब्रज में भी आए, लेकिन जब उन्होंने ब्रजवासियों का प्रेम को देखा, राधा जी की प्रेम को देखा, बोले उद्धव शुद्ध है गयो सुनी गोपियों की बोल, ज्ञान बजाए डुबडुबी बाजे प्रेम की ढोल। उद्धव जैसे इतने बड़े ज्ञानी, इतने बड़े विद्वान है, वो क्या प्रार्थना करता है, बोले हे प्रभु आशा महो चरण औषध रूप में जन्म मिल जाए। इसलिए इनके बाद छोड़ दो, कभी कभी राधा रानी के चरण है ना कृष्ण के लिए भी दुर्लभ होता है। भगवान कृष्ण के लिए भी राधा जी के चरण कभी कभी दुर्लभ हो जाता है। अगर कभी राधा रानी मान करती तो क्या होता है, कृष्ण कभी कभी अंतर में प्रवेश करना कभी कभी उनके लिए दुर्लभ हो जाता है। वो तरह तरह का रूप धारण करते हुए वो चाहते हैं राधा रानी की कृपा हमारे पर हो। राधा रानी के चरण इतने दुर्लभ, श्री राधा रानी का चरण। इसलिए आज उनकी जन्मतिथि है, आज उनको पास में एक ही बात प्रार्थना करो, आपकी चरण की हमें सेवा दो, आपकी चरण की हमें सेवा दो, और आपकी दासियों का जैसे हम
दासी बन सकते, यही प्रार्थना करना, ठीक है ना। अभी हम लोग सुने, अभी राधा रानी का अभिषेक होगा, कृष्ण की अभिषेक होगी, लेकिन हम दो मिनट एक कथा सुनते हैं। राधा रानी जन्म कैसे हुआ, राधा रानी की जन्म कैसे हुआ, कहाँ से हुई, किस रूप में राधा रानी की जन्म हुई, अभी थोड़ी सी हम राधा रानी की जन्म की कथा सुन लेते हैं। कहते श्री हिमालय का जो बेटी है वो पार्वती है, पार्वती है ना, क्यों उनका नाम पार्वती बनी, ये पर्वत की बेटी, हिमालय पर्वत की बेटी है, इनका नाम पार्वती है। कहते पार्वती का शादी किसको साथ में हुई, आप लोग बोलो, बोलो किसको साथ में शादी हुई, शंकर जी का साथ में शादी हुई। और शंकर जी कौन है, सत्यम शिवम सुंदर, जोगी जोगी महाजोगी श्री भोले बाबा है। अगर जिसका दामाद हिमालय पर्वत का दामाद लगे कौन, शंकर जी, अगर किसी के दामाद अगर जोगी जोगी महाजोगी हो, सत्यम शिवम सुंदरम हो, आपका कितना अभिमान नहीं होगा, कितने अभिमान नहीं होगा इसी जगत में है। अगर कोई किसका, अगर कोई प्राइम मिनिस्टर में अगर यहाँ पर है, अगर हालात में कोई जब प्राइम मिनिस्टर है, अब देखना भले ही बड़े दूर का संबंध हो ना, हम घुमा फिरा कर कहीं जानते हो, अब यहाँ के प्राइम मिनिस्टर क्या हमारे अमुक का अमुक का अमुक का अमुक लगता है, इसलिए ये हिमालय पर्वत का बड़ा अभिमान है। मेरा जो दामाद है ना वो सत्यम शिवम सुंदरम, जोगी जोगी महाजोगी कौन है, श्री है, जोगी जोगी महाजोगी श्री भोले बाबा है। दूसरे दूसरे भी पर्वत है, दूसरे दूसरे भी पर्वत, उनने हर पर्वत को पास में जाकर के हिमालय पर्वत अपना पढ़ाई करता था। मेरे जो दामाद है ना जोगी जोगी महाजोगी, वहां पर और एक पर्वत था जिसका नाम था विंध्याचल पर्वत, विंध्याचल पर्वत है। अभी उन्होंने उनको पास में जाकर के अपना दामाद की बड़ी महिमा गाई, गाई तो अभी उनको मन में अभिमान आया, बोले सब जगह में जाकर के अपना दामाद दामाद की महिमा करता है। इतने में उन्होंने किया कि बोले उन्होंने ब्रह्मा जी को आराधना की, जब ब्रह्मा जी संतुष्ट हुए बोले बताओ क्या चाहिए, पर बोले ऐसे एक हमें दामाद की जरूरत है जो हर गुण से शंकर जी से बड़े हो। तो ब्रह्मा जी तथास्तु बोल दिए। अभी दामाद तभी होगा घर में जो बेटी हो, बेटी हो तब तो दामाद होगा ना। अभी उन्होंने बोले शंकर जी से ही बड़े हो, शंकर जी से बड़े कौन है, बोले श्री वाक्य बिहारी कृष्ण। अगर राधा रानी अगर इनकी बेटी होती है फिर तो इनकी दामाद कृष्ण होगा, फिर तो शंकर जी से बड़े। तो ब्रह्मा जी तथास्तु बोल दिए। लेकिन जो राधा रानी ये कृतिका सुंदर की ही हर समय बेटी है, राधा रानी की जो मैया का नाम श्री कृतिका सुंदरी और पिताजी का नाम श्री वृषभानु महाराज, कहती है इनकी ही नित्य पुत्री है। अभी कृतिका सुंदरी गर्भवती थी, जोग माया ने किया कि कृतिका सुंदर की गर्भ से इन्होंने राधा रानी को लेकर के विंध्याचल की पत्नी को गर्भ में स्थापन कर दिया। और उपयुक्त समय होने पर विंध्याचल का जो पत्नी श्री राधा रानी को जन्म दिया। जब राधा रानी जन्म हुई इधर क्या हुआ, देखो कि जिस समय कंस ने श्री वसुदेव महाराज कृष्ण को गोकुल में रख करके गोकुल से वहां से बेटी को ले आए, लेकिन कंस को जो पता चला देवकी की बेटी हुई, कंस दौड़ दौड़ करके आया, देखा बेटा नहीं बेटी, और जो प्यार को पकड़ करके उसको मारने के लिए गया, इतने वो देवी आकाश में उड़ गई और अष्टभुजा धारण करते हुए बोले रे मूढ़ कंस तुम मुझे क्या मारोगे, तेरे को मारने वाला तो अन्यत्र जन्म ले लिया। देखो कृष्ण अकेले जन्म नहीं हुए, उनकी साथ में उनकी शक्ति भी जन्म हुई। वो जो शक्ति है ना मेरे से भी ज्यादा सुंदर है, ज्यादा सुंदरी, जिसको साथ में उनकी शादी होगी वो साधारण व्यक्ति नहीं, जिसको साथ में उसकी शादी होगी वो सारा विश्व ब्रह्मांड का मालिक बनेगा है। उसका पति कभी मरेगा नहीं, उसकी पत्नी अखंड सौभाग्यवती रहेगी। इसलिए कंस ने पुतना को आदेश दिया, देखो पुतना तुम जाओ, जितने लड़के जहां जन्म हुए होंगे लड़के सारे लड़कों को तो मार देना, लेकिन अगर कहीं लड़की को देखना ना किसी लड़की को मारना नहीं,
वो लड़की को पकड़ करके ले आना, मैं शादी करूंगा। क्योंकि देवी ने ये बात मेरे को बताए, उनकी शक्ति भी जन्म हुई, जो शादी करेगा वो जगत में अमर बनेगा। अभी पुतना ने किया की गई और विंध्याचल की जो बेटी थी ना, राधा रानी को उन्होंने पकड़ करके उन्हें उठा करके आकाश मार्ग में चली गई। जा करके अब जब जा रही थी कंस को पास में लेकर के, विंध्याचल ने क्या किया, उन्होंने उचाटन मंत्र प्रयोग किया ये पुतना को मारने के लिए। ये पुतना ने किया कि राधा रानी को एक स्थान है ब्रज में रावण, अब लोग गए हो रावण नहीं गए, राधा रानी इसी द्वापर युग में राधा रानी जहां पर जन्म लेती वहीं पर यमुना नदी बह रही थी और राधा रानी को उन्होंने वहीं पर छोड़ करके चली गई। और वृषभ महाराज इनका नित्य नियम था ये ब्रह्म मुहूर्त में यमुना नदी में स्नान करने के लिए जाते थे। वृषभ महाराज जी घर में एक बेटा था जिसका नाम सीता, लेकिन वो सोच रहे थे घर में एक बेटी होनी चाहिए, क्योंकि जब घर में कोई बेटी आए ना, अब देखना सारा दुनिया कहते हैं घर में लक्ष्मी आई, घर में लक्ष्मी आई, इसलिए कन्यादान को सर्वश्रेष्ठ दान, ये कन्यादान को सर्वश्रेष्ठ दान बताया, इससे बड़ा दान जगत में कुछ है ही नहीं है। इसलिए इनकी मन में इच्छा घर में एक बेटी होनी चाहिए। जब श्री वृषभ महाराज ब्रह्म मुहूर्त में जब उन्होंने यमुना में स्नान करने के लिए गए, उन्होंने देखा सुंदर एक कमल पुष्प के ऊपर में एक सुंदर प्यारी एक छोटी सी बालिका उसको ऊपर में बहते बहते जा रही है और शरीर का ज्योति चतुर्दी को उद्भासित कर रहा था, उजला उजला कर रहा था। इतने में श्री वृषभ महाराज ने पानी में उतरे और उसी जो छोटी बेटी को राधा रानी को उन्होंने गोद में उठा लिया। बोले श्रीमती राधा रानी की, बोले श्री वृषभान महाराज की। तब उन्होंने उनकी पत्नी कीर्तिका को दिए। अभी नारद जी देखे कृष्ण ब्रज में जन्म हुए, लेकिन कृष्ण कभी अकेले नहीं आते, वो अपना शक्ति को साथ में आते हैं। नारद जी सर्वत्र भ्रमण करते करते जब रावल में पहुंचे, वृषभान महाराज को बोले आपका घर में कोई बेटी हुई है, बोले हुई है, बोले ले करके आओ। जब ले करके आए तो उन्होंने श्री राधा रानी को दर्शन किया, बोले यही तो श्रीमती राधा रानी, इनको ही तो मैं ढूंढ रहा था। तब श्री नारद जी इनको बड़ी सुंदर स्तुति करते हैं। देखो जैसे आप लोग घर में जैसे दुर्गा चालीसा पढ़ते होंगे, हनुमान चालीसा पढ़ते होंगे, दुर्गा स्तुति बहुत सारे कुछ पढ़ते होंगे, लेकिन अभी की जो श्लोक है इसका नाम है राधा कृपा कटाक्ष स्तोत्र। मतलब है अगर ये स्तोत्र को अगर कोई पढ़ेगा इसको ऊपर में राधा रानी की जरूर कृपा होगी। अगर राधा रानी की कृपा हो जाए ना, जितने सारे शक्ति हैं उमा रमा सत्या सची देवी, क्योंकि इनका मूल ये श्रीमती राधा रानी, अगर राधा रानी की कृपा हो जाए पर सभी का कृपा हो जाएगी। और इसमें इतने शक्ति, जो लोग वृंदावन गए वहां पर एक राधा कुंड है, अगर उसमें 108 बार अगर ये स्तोत्र को कोई पढ़े 108 बार स्वयं राधा रानी राधा कुंड से प्रकट होकर के राधा रानी उनको दर्शन देती है, इतने सुंदर ये श्लोक है। इसलिए आप लोग अपना घर में रोज रोज स्तुति को पढ़ना। मैं इसका दो श्लोक पढ़ता हूँ। नारद जी से राधा रानी को स्तुति कर रहे हैं। बोले मुनीन्द्र बृंद बंदिते त्रिलोक शोक हारिणी प्रसन्न वक्र पंकज निकुंज मोहिलासिनी ब्रजेन्द्र भानु नंदिनी ब्रजेन्द्र शोक संगति कदा करी तथीयमा कृपा कटाक्ष समाजन अशोक भीक्ष बल्लरी विदान मंडप स्थिति प्रभाल बाल पल्लव प्रभारुणानि कोमले करावय सुरक्षरि प्रभूत सम्पदालय कृपा मकेश्वरी।
जब राधा रानी का नाम क्या है, कहते सत चित आनंद, कृष्ण सत चित आनंद, कहते सत रूप में श्री बलदेव प्रभु, चित रूप में कृष्ण स्वयं ज्ञान है, और आनंद रूप में कौन है, ये श्रीमती राधा रानी, ये आनंद स्वरूप श्री राधा रानी भगवान की पराशक्ति। अभी यही राधा रानी ही जीवों को आनंद प्रदान, श्री राधा रानी ही आनंद प्रदान करती है। अब ये आनंद को हम कैसे प्राप्त करेंगे, ये आनंद को हम कैसे प्राप्त करेंगे, भगवान कलयुग में सबसे सरल उपाय उन्होंने बताए, बोले कलयुग में ज्यादा तपस्या करने का जरूरत नहीं, ज्यादा ध्यान करने का जरूरत नहीं, कलयुग में केवल एक ही काम करो, बोले कलयुग के बल नाम आधारा और सुमेरी सुमेरी नर उतरे बारा। भगवान कलयुग में अपना नाम को उन्होंने दिया है, बोले कलयुग में कुछ भी करने का जरूरत नहीं, जो कुछ कर रहे हो वही करो, जो कुछ कर रहे हो वही करो, हैं? अपना घर को क्या मानो, भगवान का दरबार है। ये घर किसने दिया है, किसने घर दिया, ठाकुर ने ये घर दिया है, घर को भगवान की मंदिर मानो, खूब काम करो, खूब ईरो कमाओ, लेकिन ईरो को क्यों कमा रहे हो, ठाकुर जी की सेवा के लिए। देखो जो हीरो है ना, ये लक्ष्मी है, हीरो कौन है, पैसा, लक्ष्मी है, मूल लक्ष्मी कौन, बोले राधा रानी, बोले राधा मतलब जो कृष्ण की सेवा करती है, बोले हीरो को क्यों कमा रहे हो, बोले भगवान की सेवा में लगेगा, भगवान की सेवा में लगेगा, इसलिए हीरो कमा रहे हो, ठीक है ना। बच्चों को पालो, बच्चे किसने दिया, ठाकुर ने बच्चे दिया, भगवान के बच्चे हैं, लेकिन भगवान के बच्चे मान करके पालन करो, इसलिए हम बच्चों को पालन करते हैं, चूंकि बच्चे बढ़ बढ़ कर भगवान के भजन करेंगे। रोज घर में पिज्जा पास्ता बनाओ, हैं? रोज पिज्जा टॉपू बनाओ, सोयाबीन बनाओ घर में, रोज रोज भंडा, हैं? इसलिए कहते ना कहीं पार्टी हो ना, हम सबके सब पार्टी में जाना चाहते हैं, क्यों, बोले पार्टी में तीन काम होता है, ईटिंग, डांसिंग और सिंगिंग, पार्टी में तीन काम होता है। बोले भैया कभी कभी क्यों पार्टी बनाओ, रोज रोज पार्टी बनाओ, रोज घर में पार्टी बनाओ, ईटिंग खाओगे ना, रोज रोज पिज्जा पास्ता और बढ़िया बढ़िया सब्जी बनाओ, भगवान को भोग लगाओ, रोज खाओ, डांसिंग नाचोगे ना, भगवान का कीर्तन में खूब नाचो, बोले गाओगे ना, डिस्को डांस नहीं गाओगे, बोल करके क्या गाओ, भगवान की भजन को गाओ, ठाकुर जी की भजन गाओ, अभी बड़े सुंदर सुंदर भजन गा रहे थे ना, इसलिए घर में रोज ही उत्सव होने चाहिए, घर में रोज ही पार्टी करो, लेकिन पार्टी कृष्ण भक्ति की पार्टी होनी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए भगवान कलयुग में सबसे सरल उपाय बताए, भगवान के नाम जप करने के। उसको कंधे पर ले जाते हैं, हमारे भारत में क्या बोलते बोलते ले जाते हैं, सुने हो, राम नाम सत्य है, एक बोलते ना, राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोल गत्य है, सब कोई बात होता है, यही बोलते हैं। बोले बेटा जीवन में जितने राम का नाम लिए हो,
जीवन में जितने गोपाल जी का नाम लिए हो तेरे साथ में वही जा रहा है। इसके सिवाय तुमने जो कुछ किए हो केवल तुमने झूठे में बिताया। एक सुई धागा भी तुम्हारे साथ यहाँ नहीं जा रही। पत्नी जाएगी रो रो कर दरवाजे तक जाएगी, उसको आगे तुम्हारी नहीं जाएगा। परिवार वाले जाएंगे तो शमशान तक जाएंगी, वहीं पर जला करके टाटा करते करते वहीं से घर में वापस आ जाए, उसको आगे कुछ नहीं जाएगा, बल्कि उसको आगे क्या जाएगा। मीरा कहती है पायो जी मैंने राम जितने जीवन में प्रभु का नाम जप किया केवल वही पाया, जगत में सब ही खोया, जगत में सब गया। इसलिए शास्त्र में आता है भागवत में मरने का बाद जीव को लेकर के जब महाराज के सामने खड़े किया जाता है, जब महाराज चित्रगुप्त को बोलते हैं इसकी कापी खोलो जीवन में कितने पाप और पुण्य किया है, प्रश्न करते हैं उनको। ये नहीं पूछते कितना बेटा था, कितने बेटी थी, किसको अमेरिका में शादी दिया, किसको लंदन में शादी दिया, किसको, ये सब बात नहीं पूछते हैं। वहां पर केवल एक ही प्रश्न पूछते हैं, जिस काम के लिए तुमको ये मानव शरीर दिया था 84 लाख जीवन जन्म के बाद में, जो काम के लिए दिया था वो काम क्या किया, बोले किसके लिए जीवन दिया। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं आए थे हरि भजन को ओटो न लगे कपास। रामचरितमानस में जैसे जीव जब आता है मातृ गर्भ से भगवान से वायदा करके आता है, कसम प्रतिज्ञा करके आता है, बोले प्रभु एक बार ये नरक से हमें निकालो, बोले क्या करोगे, बोले झूठे संसार में और नहीं फंसूंगा। देखा कोई किसी का है नहीं, ये मतलब का स्वार्थ का संसार है, हैं? इस बार के बोले जन्म दे दो, उठते बैठते सोते तेरा ही नाम लूंगा, तेरा ही नाम जप करूंगा, तेरा ही भक्ति करूंगा, हैं? इसलिए हम इसीलिए ये जीवन मिला है। इसलिए क्या करने की चाहिए, जिसके लिए ये जीवन दी गई सवेरे उठ करके पहले वो काम करो। सवेरे उठ कर क्या करो, सबसे पहले नहा धो करके करोड़ों काम रहे, करोड़ों तुम्हारी काम रहे, लेकिन ये सारा दुनिया का काम एक दिन तुम्हारे काम में आने वाले नहीं, लेकिन काम में आएगा तो प्रभु की भजन आएगा। इसलिए करोड़ों काम रहने पर भी उसको पीछे रख करके पहले अपना माला जप करो, गुरु जी से जो माला लिए हो पहले माला जप करो। जिंदगी में तभी सुखी बनेगी जब प्रभु का भजन करेंगे। लेकिन हमारी एक भ्रम धारणा है, ज्यादा अगर ईरो कमा लेंगे ना सुखी हो जाएंगे। आप बताओ रावण के पास में क्या था, बताओ रावण के पास में क्या था, सोने की लंका। हमारे पास में कितना सोना बताओ, 1 किलो है, 2 किलो है, 10 किलो है, उसकी लंका ही सोना, बाथरूम सोना, अटैच बाथरूम सोना, बेडरूम सोना, पूरा लंका ही सोना है, सोना ही सोना उसकी। लेकिन इतने सोने की लंका में भी उसका चैन नहीं थी। फिर हम क्या सोचते हैं, किसी अच्छी किसी लड़की से अगर शादी हो जाए ना, सुंदर लड़की से शायद हम सुखी हो जाएंगे। उसकी पत्नी का नाम था मंदोदरी। मंदोदरी का पता आपको, मंदोदरी पता क्या है, मंदोदरी मंद मतलब होता है पतली, उदर मतलब होता है कमर, जिसको बहुत विश्वकर्मा की बेटी, उसने सारे सुंदरता को देख करके अपना बेटी को बनाया थी। जितने कहीं भी सुंदरी से सुंदर लड़की मिली पकड़ पकड़ कर उन्होंने अपना पत्नी बनाया थी, उसने है उसका अपना पत्नी बना कर रखी थी। इसलिए कहते अच्छे अगर बेटे हो जाएंगे सुखी हो जाएंगे। उसका बेटे का नाम था इंद्रजीत मेघनाथ। इंद्र को जो प्राण दे दिया, पिता के लिए बलिदान दे दिया। अभी अपना बेटे को कोई बोलो कोई बात सुनता है क्या बेटा,
बेटा भाई बात सुनता है बेटा के, इसलिए उसको पास में सारे संपत्ति जब हनुमान को बांध करके ले गए ना, उसने देखा काल को प्यार को नीचे दबा कर बैठा हुआ। हनुमान जी देखा उसको पिताजी घर में झाड़ू लगा रहा है, हनुमान जी पिता उसको घर में झाड़ू लगा रहा था, बोले बाबा मेरे पिता झाड़ू लगा रहे। और जो नवग्रह को पूजा करते हैं, ब्रह्मा जी वेद सुना रहा था, जो इंद्र जो नवग्रह को पूजा करते हैं घर में बांध करके रखा था, सारा दुनिया उसको अग्नि उसकी कपड़ा धुलाई कर रही थी, लेकिन वो बेचैन से चैन में नहीं, वो दुखी दुखी था। लेकिन वहां पर जब एक व्यक्ति चैन में जिंदा रह रहा था, बताओ तो एक व्यक्ति केवल सुखी था, वो कौन था बोलो तो, बोलो जोर से, बाबा सब पंडित है आपने सही बताए, वो केवल एक विभीषण वहां पर चैन से सुखी में था। क्यों? बोले प्रभु राम की शरण में था, प्रभु राम की भजन करता था केवल एक व्यक्ति। इसलिए हनुमान ने पूरा घर लंका जलाकर खत्म कर दिया, सबका घर जला दिया, लेकिन एक का घर नहीं जलाया। किसका घर नहीं जलाया? विभीषण का। हनुमान शिक्षा देते हैं जो भजन नहीं करेगा ना सब जला करके राख बना दूंगा, लेकिन जो भजन करेगा उसके मैं छोड़ दूंगा, क्योंकि शंकर जी स्वयं रुद्र स्वयं शंकर जी है हनुमान जी। इसलिए जीवन में जितने करोड़ों काम हो, जीवन में हम जो कुछ करते हैं मूल उद्देश्य जीवन में सुखी के लिए, सुखी के लिए ना। क्यों शादी क्यों करते, बच्चे क्यों जन्म देते, तो घर के सुखी के लिए करते ना, केवल सुखी केवल और कुछ कारण नहीं। लेकिन तभी सुखी रहोगे, गोस्वामी जी कहते हैं राम विमुख कभी सुख नहीं पाया, कहते राम से विमुख होकर के हैं श्री रावण को भी सुखी नहीं मिला, सुखी मिलेगा भगवान भजन से, ठीक है ना। इसलिए सवेरे उठ करके जो माला लिए हो, माला जप करना, तिलक लगाना, हरिनाम करना, तुलसी पूजा करना, ठाकुर जी को भोग लगाना, ठीक है ना सबके सब। और हमारे विजय प्रभु जी लगते हैं हम लोग सब सेमिनार में आए होंगे ना, विजय प्रभु सब सेमिनार आए ना, नए लोग हैं, इसलिए सेमिनार में आना और कोशिश करना। जैसे भारत में कभी कभी साधु लोग आते हैं, सब अपना अपना फोन नंबर दे करके जाना, जब तक हम भक्तों के साथ में जुड़े रहेंगे ना तभी गला में कंठी तिलक भजन रहेगा। जब भक्त से जब अलग हो जाएंगे फिर ये कुछ काम नहीं होगा, गला से कंठी उतर जाएगी, तिलक उतर जाएगी, सबके सब माला भी पहन भूल जाएगी, ठीक है ना। इसलिए सबके सब हरिनाम करना, हाँ जिसकी इच्छा होगी, जो लोग माला लिए हो अगर किसकी इच्छा होगी हम माला जप करना चाहते हैं, हम भी माला जप करेंगे, क्योंकि यही हरि का नाम ही जाएगा। इसलिए आप लोग जाते समय हमसे एक माला लेकर के जाना, ठीक है, माला लेकर के जाना। और जब गुरुदेव जब गले में तुलसी कंठी कभी देते हैं वो कभी कभी कंठी नहीं उतरनी चाहिए, अगर जिन कंठी दिए है अगर कंठी उतर गया तो फिर पहनो, ऐसे नहीं कंठी उतर गया। गुरु जी कहते थे कंठी दिए हैं हम ठाकुर जी के बन गए, भगवान के बन गए, जिसके गले में तुलसी कंठी कभी जब दूर उसको नहीं लगा है। अगर गला से कंठी उतर गया दो बार जब तक नहीं पहनो, पानी पीना भी पाप है। क्यों? जो कुछ हम खाते हैं गले में तुलसी कंठी अगर हो उसको टच करके अंदर में जाता है, पवित्र बन करके जाता है, जो बोली निकलता है वो शुद्ध बोली निकलती है। इसलिए गले से जब कंठी उतर जाए दो बार कंठी पहनी करके फिर कोई चीज को खानी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए पहले जो लोग कंठी लिए होंगे अगर कंठी बड़ी टूट गया हो तो कंठी ले लेना लास्ट में, ठीक है। पिताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल, बोले श्रीमती राधा रानी की, बोले श्री वृषभानंद महाराज की जय, जय श्री राधा। Zo mensen, we gaan nu over tot het laatste ritueel, het bishop ritueel, waar we bedwaan zullen baden met verschillende ingrediënten. En het is heel zuiverend om dat te zien. Als jullie daar op de plek kunnen blijven zitten, zodat iedereen dat ook kunnen zien, het is een darshan die je krijgt.
En naarmate je daar naar kijkt, zal ook je hart ook gezuiverd worden. Het is een hele helende ceremonie. En daarnaast heeft Guru Maharaj net ook aangegeven voor de mensen die geïnteresseerd zijn om japa mala te doen, die kunnen na het programma bij hem terechtkomen om het mala te ontvangen. Bedankt u zeer, Hare Krishna. Yeah.
फिर तो दुनिया में उसको कहीं भी नाचने का जरूरत नहीं है।
इसलिए इस चेयर को पीछे थोड़ा हटा लो, ये चेयर को थोड़ी सी धीरे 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 पीछे हटा लो, थोड़ी सी हटा लो पीछे। हरे कृष्ण। ड्रम लाए हो कि नहीं? ड्रम है कि नहीं? तार को थोड़ा लंबा कर दो। कर ले से सुमित ड्रम लो सचिन। हरि बोल हरे कृष्ण। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वसु गौर
Are you guys amazing? Okay. Knee!